अस्सलाम वालेकुम। आज हम बना रहे हैं आटे का हलवा। चलें रेसिपी स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले जी हम लेंगे ये 1 कप आटा और इसमें हम डालेंगे 1 कप के बराबर ही घी या देसी घी, आपके पास जो भी अवेलेबल हो आप वो ले लें। तो हमने 1 कप आटे में 1 कप ही घी डाला है और अब हम इसका एक स्मूथ सा पेस्ट बना लेंगे। अभी मैंने इसे चूल्हे पे नहीं रखा हुआ, पहले मैं इसका स्मूथ सा पेस्ट बना लूँगी, उसके बाद मैं इसे चूल्हे पे चढ़ाऊँगी। अगर हमने पहले ही इसे चूल्हे पे चढ़ा दिया तो वो आटे की गुठलियाँ सी बन जाएंगी, जो कि फिर बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगती। इस हलवे के बहुत ज़्यादा फ़ायदे हैं। नज़ला ज़ुकाम बुखार के लिए और लाजवाब और सदियों से जाना माना ये हलवा है। और दूसरा इसका फ़ायदा ये है कि इसे डिलीवरी के बाद खाते हैं ताकि एनर्जी बहाल हो सके और जिस्म की दर्दें दूर हो जाएं और जिस्म की टकोर हो। और ये हलवा खाने से काफ़ी ताकत आती है। जो लोग वज़न बढ़ाना चाहते हैं वो रात को सोने से पहले अगर ये हलवा खा लें तो उनके वज़न में काफ़ी हद तक इजाफ़ा होगा। अब हमने इसे जी मीडियम आंच पे रख दिया है पकने के लिए। आटे और घी के इस मिक्सचर को, इस पेस्ट को हमने उस वक्त तक भूनना है जब तक कि आटे की अच्छी सी खुशबू आ जाए, महक आ जाए आटे की। फ्लेम का आपने बहुत ख्याल रखना है, बहुत ऊंचा फ्लेम नहीं रखना कि जिससे कि आटा एकदम से जल जाए। तो मीडियम फ्लेम पे ही हमने इसे कुक करना है। अब इसमें बबल्स बनना स्टार्ट हो गए हैं। अब ये तेज़ी के साथ होगा, अपना रंग बदलेगा और इससे आटा भून जाने की खुशबू सी आएगी। मदर फीड के लिए भी आटे का हलवा बहुत अच्छा है। जो औरतें या जो लड़कियां परेशान होती हैं, मदर फीड नहीं होती है बच्चे के लिए, ये उसके लिए भी बहुत ही मुफीद नुस्खा है या हलवा है। बच्चों के लिए भी बहुत अच्छा है। अगर बच्चों को नज़ला ज़ुकाम बुखार है तो उनके लिए भी ये हलवा बहुत अच्छा है। अगर आप बच्चों को मोटा और सेहतमंद करना चाहते हैं तब भी उन्हें ये हलवा बना के खिलाएं। अब जी इसमें मैंने 1 ही कप के बराबर, जितना मैंने घी और आटा लिया था उतना ही हमने शक्कर डाली है और ये ½ टी स्पून मैंने इसमें सौंफ डाल दी है। सौंफ ना भी डालें तब भी ये बहुत अच्छा इसका टेस्ट होता है। अब इन तमाम अज्जा को हमने डाल के अच्छे से मिक्स कर लेना है और कुक करना है। जलने नहीं देना आपने। इसके नीचे आंच जो है, जो इसके नीचे फ्लेम है, उसे आपने मीडियम टू लो ही रखना है। अब इसमें हम 2 गिलास पानी शामिल करेंगे और फिर गाढ़ा होने तक इसे हमने कुक करना है। तो ये मैं थोड़ा थोड़ा करके पानी शामिल कर रही हूँ और चम्मच आपने इसी तरह राउंड राउंड हिलाना है ताकि गुठली ना बने। बहुत ही यमी सी रेसिपी है। आगे अब सर्दियाँ आ रही हैं तो नज़ला ज़ुकाम बुखार ये तो हर घर में रहेगा, तो आपने ये वाला हलवा ज़रूर बनाना है, बच्चों को भी खिलाना है, ख़ुद भी खाना है। ये हलवा जी गले की खराश को भी ठीक करता है। अगर आप काम करके थक जाते हैं तो आपकी एनर्जी को बहाल करता है। अलगर्ज कहने का मतलब ये है कि इस हलवे के बहुत से फ़ायदे हैं। बच्चे बड़े बूढ़े सब खा सकते हैं। इसमें उम्र की कोई कैद नहीं है, सब के लिए ये बहुत मुफीद है। ख़वातीन डिलीवरी के बाद ये हलवा ज़रूर खाएं और अगर और इसके ऊपर वो अपनी पंजीरी डाल के खाएं, गोंद वग़ैरह जिसमें डला हुआ होता है। और अगर पंजीरी ना हो तो इस तरह जैसे मैंने नट्स डाले हैं तो आप इस तरह नट्स भी डाल के ले सकते हैं। अब हमारा हलवा रेडी है। इसे हमने बहुत ज़्यादा गाढ़ा नहीं करना। उम्मीद है आपको रेसिपी पसंद आएगी इंशाअल्लाह ताला उल अज़ीज़। आपने मेरा चैनल अभी तक अगर सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो काइंडली सब्सक्राइब कर लें। ये जी हमारे हलवे की फ़ाइनल लुक है। उम्मीद है आपको रेसिपी पसंद आएगी। आपने ज़रूर ट्राई करनी है और मुझे ज़रूर अपना फ़ीडबैक देना है। मुझे आपके फ़ीडबैक का इंतज़ार रहेगा। नेक्स्ट रेसिपी तक
अल्लाह हाफिज़।